आज मैं बाइक से गिरते गिरते बचा हूँ, वरना मेरे साथ क्या होता कि आप सोच भी नहीं सकते। तो आज मैं सुबह सुबह इस बाल्टी में भरे गेहूं को छत पे चढ़ाता हूँ, क्योंकि उसको सुखाना है, जो कि वहाँ पे मेरी नानी इसको धूप में पसार रही है। और फिर मैं यहाँ दीवालों में पानी दे रहा था, क्योंकि अभी हमारा दीवार नया नया जोड़ा गया है। लेकिन भाई मैं इसी बीच भीग गया। फिर अच्छे तरीके से नहाकर मस्त कपड़ा वपड़ा पहन कर मैं आ गया खेतों में। और आज हमें एक वीडियो शूट करना था, तो हम वीडियो शूट ना करके बल्कि यहाँ पे आराम से बैठे हुए थे। लेकिन फिर हम दोनों चले जाते हैं एक छोटे से बाइक के राइड पे, जिसमें कि मैं लिटरली गाइस उल्टा बैठा था और एक बार तो गिरते गिरते बच गया।